दोस्तों आज के समय में सड़क के निर्माण के लिए ऐसी ऐसी मशीनें आ चुकी हैं जिन्हें देखकर आप भी चौंक जाएंगे। नंबर 1, प्लास्टिक रोड। दोस्तों दुनिया में प्लास्टिक जहां पर्यावरण के लिए एक बहुत ही बड़ी समस्या बन चुकी है, वहीं भारत ने इससे बचने का बेहतरीन तरीका खोज लिया है। दोस्तों हम बात कर रहे हैं तमिलनाडु में बनाई जा रही इन सड़कों के बारे में, जो कि किसी भी आम सड़क के मुकाबले ज़्यादा टिकाऊ, कम खर्च और लो मेंटेनेंस वाली सड़क मानी जाती है, जिससे आप अपने मौजूद प्लास्टिक के पुराने थैलियों के इस्तेमाल से बना सकते हैं, जिसे बनाने का तरीका पूरी तरह डामर के बनाने जैसा है। बस फ़र्क इतना सा है कि यहाँ पर डामर की जगह प्लास्टिक को लिया जाता है। नंबर 2, मैकेनिकल कंक्रीट। दोस्तों इस रोड को आप टायर से बनी रोड के नाम से भी बुला सकते हैं। जहां हमारी आम सड़कें बारिश या फिर भारी वाहनों के चलते अपने आकार को खो बैठती है, दोस्तों वहीं मैकेनिकल रोड ऐसा नहीं होने देती। ना ही इन सड़कों पर जल्दी मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है। इंजीनियर्स की माने तो इन सड़कों को उन रास्तों पर बना देना चाहिए जो सड़क जल्दी ख़राब हो जाती है। नंबर 3, ई रोड। दोस्तों जिस तादाद में आज के समय में कार कंपनीज इलेक्ट्रिक कारें बना रही हैं, तो दोस्तों इतना तो तय है कि हम उन्हें चार्ज करने के लिए घंटों तक तो बैठने नहीं वाले। और अगर हम उन बिजली से चलने वाली कारों को सड़क पर चलाना चाहें तो हमें उन सड़कों को ही चार्जिंग पोर्ट के रूप में काम लेना होगा। दोस्तों हम बात कर रहे हैं ई रोड की। स्वीडन में इस तरह के हाईवे बन चुकी हैं जो कि प्रकृति के लिए काफ़ी बढ़िया हैं। नंबर 4, अमेरिकन रोड पेच। दोस्तों जहां हमारे देश में सड़कों के गड्ढों को भरने के लिए उन पर लगाई गई पेच हमें उन गड्ढों से भी ज़्यादा परेशान करती हैं, वहीं अमेरिका में रोड पेच टेक्नोलॉजी के साथ सड़कों के गड्ढों के भरने के बाद उस पर एक सड़क वाली चादर को बिछा दिया जाता है, जो कि हूबहू सड़क से मेल खाती है और लोगों को ये पता लगाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है कि वहाँ गड्ढा था भी या नहीं। दोस्तों आपको कौन सी टेक्निक सड़क बनाने वाली अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और पास वाले घंटी को भी ऑल पर कर देना, ताकि आपको नई वीडियो सबसे पहले मिलती रहे।